कलाम दिया कलाम दिया गल्ला कलाम दिया कलाम दिया कलाम दिया जिथे ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੈ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਗੀਤੂ ਪਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਗੱਲਾਂ ਕਲਾਮ ਦੀਆਂ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਸੈਂਟ ਐਂਥਨੀ ਕੈਥੋਲਿਕ ਚਰਚ ਕਪੂਰਥਲਾ ਪੈਰਿਸ਼ ਵਿਖੇ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੀਵਿਤ ਕਲਾਮ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੀਵਿਤ ਵਚਨ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਸੰਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਹੋਣ ਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਸਨੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀਵਿਤ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕਪੂਰਥਲਾ ਪੈਰਿਸ਼ ਦੇ ਪੈਰਿਸ਼ ਪ੍ਰੀਸਟ ਫਾਦਰ ਜੋਸ ਇੜਿਆਕੁਨਲ ਜੀ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਚ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਅਗਸਟਿਨ ਜੀ ਅਤੇ ਬ੍ਰਦਰ ਐਂਥਨੀ ਪੱਟੀ ਜੀ ਦਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਇਸ ਪੈਰਿਸ਼ ਦੇ ਸਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਜੋ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਬਾਈਬਲ ਕੁਇਜ਼। ਕੀ ਹੈ? ਬਾਈਬਲ ਕੁਇਜ਼। ਸਾਰੇ ਰੈਡੀ? ਹਾਂਜੀ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਸਾਡੀ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਟੈਸਟ ਦਾ ਮੈਮਰੀ। ਸੋ ਸਾਰੇ ਰੈਡੀ ਹੈ ਨਾ? ਇਸਦਾ ਜੋ ਰੂਲ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਜਿਸਨੂੰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੋਊਗਾ ਉਸਨੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆਂਸਰ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ, ਉਹ ਆਂਸਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਰੱਦ ਕਰਤਾ ਜਾਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਸੰਤ ਯਹੂਨਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਆਇਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਸੰਤ ਯਹੂਨਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਆਇਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਆਇਤ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ। संत यूहन्ना की अंजील में से सबसे छोटी जो वर्स है वो कौन सी है? सबसे छोटी आयत। यीशु रोते हैं। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। जोरदार ताड़ियां। यीशु रो पिया। सब तो छोटी आयत की है, यीशु रो पिया, ठीक है? सो मैं बेनती कर दी हूँ ब्रदर जी अगे कि प्लीज इन्हों इनाम दे के सम्मानित किया जाए। जोरदार ताड़ियां बच्चे वास्ते। सेकेंड क्वेश्चन है, ਸਭ ਤੋਂ ਚੇਲਾ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸੂ ਕੋਲ ਕੌਣ ਆਇਆ ਸੀ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਚੇਲਾ, ਪਹਿਲੇ ਚੇਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਜੋ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲਾ ਚੇਲਾ ਥਾ, ਜੋ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲਾ ਅਪੋਸਟਲ ਥਾ, ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਬਤਾਨਾ ਹੈ। ਯਹੂਨਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਹੋਰ? ਅੰਦਰਿਆਸ। ਜੋ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲਾ ਜੋ ਚੇਲਾ ਥਾ, ਜੋ ਚੁਣਾ ਗਿਆ ਥਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ, ਵੋ ਥਾ ਇੰਦਰਿਆਸ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਨਾ ਵਾਸਤੇ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, प्रभु येसु ने सब तो पहला केड़ा चमत्कार कीता सी? कौन सा चमत्कार था जो सबसे पहले किया था परमेश्वर ने? काना दे ब्याह विच पानी ना अंगूरी मैं विच बदलना। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। काना में पहली बार जो पानी को अंगूरी मैं में बदला था। सो जोरदार ताड़ियां इस बच्चे वास्ते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहूदियों वालों बनाए गए हैकल की उसारी विच किन्ने साल लगे सी? किसी ने भी इस तरह नहीं बोलना। 46 साल। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। जोदा ताड़ियां ना वास्ते। 46 ईयर्स लगे सिगे जो हैकल को बनाया था यहूदियों ने, उसको कितना टाइम लगा था?
46 years. Very good. Next question है, आयत को पूरा करना है, जड़ी आयत है उन्हें पूरा करना है, ठीक है? तुहाड़ा डैश ना घबरावे, खुदा उत्ते ईमान रखो, नाले मेरे उत्ते भी। तुहाड़ा दिल ना घबरावे, खुदा उत्ते ईमान रखो, नाले मेरे उत्ते भी। हाँ जी, जोरदार ताड़ियाँ। तुसी अपना इनाम ले लो, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जल्दी जल्दी आंसर आ रहे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभु येसु जी उठन तो बाद किसन सब तो पहला दिखाई दिते सी? जब प्रभु येसु मसीह जी उठे थे तो वह सबसे पहले किनको मिले थे, किसको दिखाई दिए थे? मार्था। कोई होर? ध्यान ना, सोच के आंसर देना। खड़े होके चेलिया नू? नहीं, कोई होर? चेलिया नू तो बाद चो दिखाई दिते सी ना? मरियम मगदलीनी। हाँ जी, जोरदार ताड़ियां बच्चे ली, बिल्कुल सही जवाब। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ध्यान ना सुनना सारे ने, उस इसनू भी आयत नू पूरा करना है, ठीक है? फिलिंग इन द ब्लैंक्स। प्रभु येसु संसार दा डैश है। मैं थले क्वेश्चन बोलिया ही नहीं सी, चौथे आ गया सी। प्रभु येसु संसार दा चानन। हाँ जी, जोरदार ताड़ियां बच्चे ली। सो असी इस बाइबल क्विज़ दे हुण सेकंड पार्ट वल जावांगे, ठीक है? ए है किसने कहे, हु सेड दिस, ओके? ठीक है, मेरे प्रभु मेरे खुदा, ये शब्द किसने कहे सी बाइबल च? मेरे प्रभु मेरे खुदा, प्रभु यीशु ने। असी पाकमा सी कुर्बानी वे सुनदे आ ना, हमेशा बोलदे आ। पतरस ने? मेरे प्रभु मेरे खुदा, बहुत आंसर इजी है ये। संत थॉमस। हां जी, बिल्कुल सही जवाब, जोरदार ताड़ियां ना वास्ते। सेंट थॉमस ने क्या सी, मेरे प्रभु मेरे खुदा। हां जी, जोरदार ताड़ियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुहानू शांति मिले, किसने बोले सी ये शब्द? प्रभु यीशु मसीह। हां जी, बिल्कुल सही जवाब, जोरदार ताड़ियां बच्चे ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभु जेकर तू इत्थे हुंदा ता मेरा भरा ना मरदा। हाँ जी, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं। मार्था ने। हाँ जी, जोरदार ताड़ियां, बिल्कुल सही जवाब। जोरदार ताड़ियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभु तू सब कुछ जानदा है, तू जानदा है कि मैं तेनू किन्ना प्यार करता हाँ, एक इन्ने कैसी शब्द? हाँ जी, लास्ट विच मूसा ने। नहीं नहीं, ये सारे क्वेश्चन नवे नेम च हुआ, तो मूसा तो पुराने नेम च सीगा। शिमोन पत्रस। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब, जोरदार ताड़ियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेखो खुदा दा लेला जो संसार दे पाप चुक ले जांदा है, एक किसने कहे सी शब्द? यूहन्ना। पूरा बोलना। संत यूहन्ना। केड़ा यूहन्ना? यूहन्ना बपतिस्मा देन वाला। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब, आप जोरदार ताड़ियां। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सो नेक्स्ट है, इसका जो थर्ड राउंड है, फाइंड द वर्स। तुसी वर्स दसनी है बाइबल विच्चों कित्थे है, ठीक है? मैं वर्स बोलांगी, तुसी उसनों दसना है एक मतलब केड़े चैप्टर चो ते केड़ी आयत आ, ओके? आयत दा नंबर ते चैप्टर बोलना, ठीक है? समझ आ गया? मैं सच्ची अंगूर दी वेल हाँ अते मेरा बाप बागवान है। हाथ खड़ा करना है, देख लो आंसर, रिपीट ना कोई करे प्लीज। सेंट जॉन चैप्टर 12 वर्स 1। नहीं, कोई होर? सेंट जॉन तुसी सही बोलता, चैप्टर गलत बोलिया। चैप्टर 15। दोबारा बोल दो। सेंट जॉन चैप्टर 15 वर्स 1। वर्स 1। हां जी, बिल्कुल सही जवाब, जोरदार ताड़ियां। नेक्स्ट है,
खुदा ने संसार नाल इन्ना प्यार किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र बख्श दिता ताँ कि हर कोई जो उस उत्ते ईमान लियावे नाश ना होवे सगो अनंत जीवन पावे। ये बोलना तुसी चैप्टर नंबर ते आयत चैप्टर 10 वर्सेस 11 चैप्टर 10 वर्सेस 11 10 नहीं कोई होर 12 बाब दी 14 आयत नहीं नहीं इधर हाथ खड़ा कर दबे बच्चा यहोना दी 12 दी 14 आयत संती हुना चैप्टर 3 11 वर्स चैप्टर सही बोलिया वर्स नहीं सही बोली चैप्टर 3 ठीक है दोबारा दिमाग ते जोर पाओ कर लेना तुसी चैप्टर 3 वर्स कोई होर इधर देखो तीजी आयत दी 16 आयत तीजी आयत दी 16 आयत की बोलते पे हो तुसी तीजी बाप दी 16 आयत हां जी पूरा बोल दो एक बारी बिल्कुल सही आ तीजी बाप दी 16 आयत संती हुन्ना दी अंजील संती हुन्ना दी अंजील तीजी बाप दी 16 आयत तीन बाप दी 16 आयत दोबारा बोलो संती हुन्ना दी आयत नहीं आयत तीन बाप दी 14 आयत संती हुन्ना दी अंजील तीन बाप दी 14 आयत 16 आयत तुसी बच्चे नू कंफ्यूज ना करो चुप करो नहीं आंसर पहला सही बोलिया लेकिन तुसी रिपीट नहीं सही किता आराम ना बोलो संत यूहन्ना दी अंजील तीन बाब दी जो 16 आयत जोरदार ताड़ियां बच्चे ली कोई गाल नहीं फेकी हो गया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हुण असीं बाइबल क्विज़ दे नैक्सट राउंड च जावांगे इहदे विच मैं चैप्टर दा नाम दसांगी अते आयत दसांगी ठीक है तुसीं उस आयत पूरी आयत नूं बोल के दसना है ठीक है ओके संत यूहन्ना दी अंजील एक बाप ओहदी एक आयत विच की लिखिया है सामने बोर्ड ते भी आ गया होना आदि विच शब्द सी शब्द खुदा दे नाल सी ते शब्द ही खुदा सी हाँ जी बिल्कुल सही जवाब जोरदार ताड़ियां इनाम ले लो तुसी अपना ब्रदर जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन है संत यूहन्ना दी अंजील 14 बाप दी 6 आयत विच की लिखा है संत यूहन्ना दी अंजील 14 बाप दी 6 आयत हुण केड़े कहिंदे पे सी गलत गल आ ओ हाथ खड़ा करो इत्थे कोई बोलदा पिया सी हुण आंसर देण दा मौका खड़ा कर लो हाथ इधर सीगा शायद कोई हाँ इसे लाइन च यही तीन क जने बोलदे पे सी लड़न नूं फिरदे सी मैं रिपीट कर दी हां संत यूहन्ना दी अंजील 14 बाब दी 6 आयत च की लिखिया है प्रभु यीशु ने कुछ कहा सी कि मैं की हाँ संती हुना दी अंजील च हिंट देता मैं तुहानू हुण ईजी हो जाणा मैं संसार दा चानण हां प्रभु यीशु चानण ता है लेकिन इस आयत विच कुछ होर क्या चानण ता बिल्कुल ठीक आ खुदा परमेश्वर सचमुच संसार दा चानण आ इस आयत विच कुछ होर क्या परमेश्वर ने मैं स्वर्ग तो उतरी रोटी हां मैं स्वर्ग तो उतरी रोटी भी ठीक आ खुदा सच्ची परमेश्वर रोटी आ साडे जीवन दी रोटी लेकिन इस आयत विच कुछ परमेश्वर ने होर क्या मैं राह जीवन ते सच्चाई हाँ हाँ जी ठीक है बिल्कुल उस तो अग्गे पूरी आयत बोल अद्धी तुसी आयत सही बोलती सही है पूरा करना इस आयत नु मैं तो हो के तुसी खुदा दे चलने हाँ जी बोलो बोलो मैं तो हो के खुदा दे राह ते चलने नहीं अद्धा ठीक है अद्धा आंसर ठीक है कोई होर ਰਾਹ ਸੱਚਾਈ ਅਤੇ ਜੀਵਨ ਮੈਂ ਹਾਂ ਇਹ ਠੀਕ ਬੋਲਤਾ ਮੈਂ ਸੱਚਾਈ ਅਤੇ ਜੀਵਨ ਹਾਂ ਜੋ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਦੇ ਨਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਸਗੋਂ ਜੀਵਨ ਅਨੰਤ ਜੀਵਨ ਪਾਵੇਗਾ ਰਾਹ ਸੱਚਾਈ ਅਤੇ ਜੀਵਨ ਮੈਂ ਹਾਂ ਜੋ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦਾ ਜੋ ਮੇਰੇ
राह सच्चाई ते जीवन मैं हाँ, मैं तो होके कोई खुदा बाप को नहीं जा सकता। हाँ जी सही है, बिल्कुल सही जवाब, जोरदार ताड़ियाँ। आंसर जो है राह सच्चाई ते जीवन मैं हाँ, कोई भी बाप दे कोल नहीं आंदा सिवाय मेरे जरिए। ठीक है, इस तरह हाँ, लेकिन उन्होंने भी ठीक बोलिया, जोरदार ताड़ियाँ एक बार फिर तो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, गॉड इज गुड ऑल द टाइम। हुण असी अपनी नैक्सट एक्टिविटी वल जावांगे, ठीक है, जिसका नाम है पास द पार्सल। की नाम है? रूल तो समझ आ गए सी ना पहला कि एक एक बॉक्स आऊगा तुहाडे कोल, ठीक है, एक इस साइड ते एक इधरली साइड, पिछे म्यूजिक वजेगा, तुसी म्यूजिक दे दौरान जल्दी जल्दी उस बॉक्स नू पास करना है, ठीक है, ते जिथे लास्ट विच बॉक्स आ गया उन्हें अगे आ जाना है, अते चिट कटनी है ते अपना जो टास्क है वो परफॉर्म करना है। ओके, जल्दी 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 जल्दी, रोकना बिल्कुल नहीं है। हाँ जी हाँ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कौन आ, खड़े हो जाओ। की नाम इन्हों का? रेचल, इधरों एंजल। अच्छा तुहाडा की नाम? एंजल, एंजल एंजल, आ जाओ फिर दोनों फरिश्ते आ गए देख लो साइडा ते। हाँ जी, दो फरिश्ते आ गए मेरे को साइड ते, हुण आपां इन्हां नूं देखांगे कि की मिलिया है ना। हाँ जी एंजल जी, तुसी खोलो इस बॉक्स नूं। नहीं नहीं, तिन्ने नहीं खोलनी, सिर्फ एक खोलनी। हाँ जी, तुसी अपना जो टास्क है वो माइक विच पढ़ के बोलना। ऐ मेरे खुदा, नहीं पहला टास्क बोलो। उम्मीद दा अमल, उम्मीद दा अमल, इन्हां दा जो टास्क है वो है उम्मीद दा अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं सारे दिन कंफ्यूज नहीं होना, कोई गल नहीं, याद करके हौली हौली तुसी प्रेयर बोलनी, ठीक है। आप दूसरे फरिश्ते वाल जावांगे, तुसी उन्नी देर अपना याद कर लो प्रेयर। हाँ जी, तुसी अपना बॉक्स ओपन करना, टास्क कढ़ना उहदे चो। कलीसिया दे पांच हुकम। हाँ जी, इन्हां दा जो टास्क है वह है कलीसिया दे पांच हुकम। हाँ जी, कलीसिया दे पांच हुकम, कलीसिया दा पहला हुकम, ऐतवार अते फरमाईयां हुईयां ईदा दे विच पाकमास दी कुर्बानी विच हाजिर होना अते उस दे विच बदनी मेहनत दा कामकाज ना करना। दूसरा, वेले सिर परहेज करना। तीसरा, रोजा रखना। ध्यान ना सोच के आराम दे नाल बोलना, ठीक है, कन्फ्यूज नहीं होना, कोई गल नहीं, अपनी पैरिश ही आ, अपने बच्चे आ, हौली हौली करो, तुसी कर लेना कोई नहीं। तीजा, इतराफ करना अते स्टार्टिंग तो बोलो तुसी पहला, स्टार्टिंग पहला पाकमास दी कुर्बानी विच हाजिर होना अते उस दे विच बदनी मेहनत दा कामकाज ना करना। दूसरा, वेले सिर परहेज रखना, वेले सिर परहेज रखना अते रोजा रखना। तीसरा, एक मिनट कंफ्यूज कर भाई, कंफ्यूज ना करो, कहिंदे कंफ्यूज कर दे, बोलना नहीं तुसी, आराम ना सुनना, देख लो पार्सल अगे तुहाडे कोल आया ना। हुण तीसरा, घट्टो घट साल विच एक बार इतराफ करना अते अते पाकसा दे वेले पाकशाकत रहनी। हाँ जी सही। चौथा, चौथा कलीसिया दी लोड़ा विच मदद करना। सही बोलो, इस तरह थोड़ी हुंदा, किसी होर नूं दे दिए फिर मौका, ट्राई कर लो, नहीं तो आपां पास कर देंगे, ठीक है ना, तुसी ट्राई कर लो। तुसी बोलोगे, ठीक है, कोई होर आ जाओ, आ छोटा बच्चा, तुसी जा सकते हो, पेन गवा लिया अपना। हाँ जी, ये अपना टास्क बोलेंगे, कलीसिया दे पांच हुकम। कलीसिया दे पांच हुकम, कलीसिया दा पहला हुकम, ऐतवार फरमाईयां हुईयां
ਐਤਮਰ ਫਰਮਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਾਕਮਾਸ ਅਤੇ ਅਤੇ ਪਾਕਸ਼ਾਕਤ। ਚਲ ਬਸ ਕਰੋ ਰਹਿਣ ਦੋ, ਕੋਈ ਹੋਰ? ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਬੋਲੋ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇਣਾ। ਹਾਂਜੀ ਬੋਲੋ। ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਫਰਮਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਾਕਮਾਸ ਅਤੇ ਪਾਕਮਾਸ ਅਤੇ ਪਾਕਮਾਸ। ਕੋਈ ਹੋਰ? ਕੋਈ ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਬੱਚੇ ਲਈ, ਉਹਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕੀਤੀ। ਕੋਈ ਹੋਰ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ। ਕਲੀਸੀਆ ਦੇ ਪੰਜ ਹੁਕਮ। ਪਹਿਲਾ, ਐਤਵਾਰ 'ਤੇ ਫਰਮਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਦਿਨ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਕੰਮ ਕਾਜ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਵੇਲੇ ਸਿਰ ਪਰਹੇਜ਼ ਰੱਖਣਾ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣਾ। ਤੀਸਰਾ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਤਰਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਪਾਸਕਾ ਦੇ ਵੇਲੇ ਪਾਕਸ਼ ਰਖਤ ਲੈਣੀ। ਚੌਥਾ, ਕਲੀਸੀਆ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੁਆਰਾ ਮਨ੍ਹਾ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਦਿਨਾਂ ਅਤੇ ਸਾਕਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਪੰਜਵਾਂ, ਕਲੀਸੀਆ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਨੀ। ਚਾਰ ਸਹੀ ਬੋਲਤੇ, ਪੰਜਵਾਂ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਸਿਸਟਰਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਨੀ। ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਬੱਚੇ ਲਈ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਜਵਾਬ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਨਾਮ ਲੈ ਲਓ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਟਾਸਕ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਉਮੀਦ ਦਾ ਅਮਲ। ਕਿਹਨੂੰ ਆਉਂਦਾ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਜਾਓ, ਪਿੱਛਿਓਂ ਆ ਜਾਓ। ਕੁਇਜ਼ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰੀਏ, ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ? ਹੈਂ, ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਉਮੀਦ ਦਾ ਮਲ, ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ, ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਾਤ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਆਮਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਾਤ ਲਈ ਲੋੜੀਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇਵੇਗਾ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੂੰ ਬੇਹੱਦ ਸੱਚਾਈ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੂੰ ਬੇਹੱਦ ਮਿਹਰਬਾਨ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਵਾਇਦ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਹੀ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਬੇਹੱਦ ਮਿਹਰਬਾਨ, ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੂੰ ਬੇਹੱਦ ਮਿਹਰਬਾਨ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਲਾਇਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਕੋਈ ਹੋਰ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਗੇ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਰਾਊਂਡ ਹੋਰ। ਉਮੀਦ ਦਾ ਅਮਲ, ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ, ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਜਾਤ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਨਜਾਤ 'ਤੇ ਲੋੜੀਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇਵੇਗਾ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੂੰ ਬੇਹੱਦ ਮਿਹਰਬਾਨ, ਪੂਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਵਾਅਦੇ ਦਾ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਹੀ ਉਮੀਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਅਤੇ ਮਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਆਮੀਨ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਬੋਲੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਸੈਕਿੰਡ ਰਾਊਂਡ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੋਪ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦ ਹੋਈ ਸੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਦੁਬਾਰਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਊਗੀ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਪਾਸ ਕਰਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ? ਆ ਜਾਓ, ਆ ਜਾਓ, ਆ ਜਾਓ, ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਆ ਜਾਓ। ਕੌਣ ਆ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਟਾਸਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਦੀ ਦੁਆ। ਕੀ ਹੋਇਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ? ਅੱਛਾ, ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ। ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਦੀ ਦੁਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਮਾਂ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਥਾਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਪੱਕੀ ਉਮੀਦ ਅਤੇ ਵੇਟ। ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋ। ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਥਾਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਜਾਓ। ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਸੀਟ 'ਤੇ। ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹ ਬੱਚਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਦੁਆਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨੂੰ, ਹੈ ਨਾ? ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਦੁਆ, ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਨਾਲ ਸਾਹਮਣੇ ਥਾਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਜਦਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਆਮਤਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮਿਲੀਆਂ ਹਨ। ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ, ਦਾਜ ਦੇ, ਗੁਨਾਹ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਹੋਣ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਜ਼ਲੀ ਬਖਸ਼, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੱਚੀ ਤੋਬਾ ਕਰਾਂ, ਆਮਿਨ। ਰਾਜਸਥਾਨੀ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇਖੀ ਕਦੀ? ਹੈ ਸੁਪਰ ਫਾਸਟ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਨ, ਉੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ ਵਰਗੂ ਬੋਲਣਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਠੀਕ ਆ? ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਦੁਆ, ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਸਭਨੀ ਥਾਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਸਿਜਦਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਨਿਆਮਤਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮਿਲੀਆਂ ਹਨ। ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਜਾਣ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਜ਼ਲ ਹੀ ਬਖਸ਼, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸ 'ਤੇ ਸੱਚੀ ਤੋਬਾ ਕਰਾਂ, ਆਮਿਨ। ਹਾਂਜੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਬੱਚੇ ਲਈ। ਹਾਂਜੀ
ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਆਪਣਾ ਟਾਸਕ ਹੈ ਉਹ ਮਾਈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਸਵੇਰ ਵੇਲੇ ਦੁਆ ਐਵੇਂ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਥਾਈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਿਸਦਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨੇਸਤੀ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਛੁਡਾਇਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਿਆਮਤਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀਆਂ ਹਨ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਖਿਆਲ ਗੱਲਾਂ ਕੰਮਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਖਿਆਲ ਗੱਲਾਂ ਕੰਮਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੇਅਰ ਛੱਡਤੀ ਨਾ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਛੱਡਤੀ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਅੱਧੀ ਪ੍ਰੇਅਰ ਸਹੀ ਬੋਲੀ ਲੇਕਿਨ ਵਿੱਚੋਂ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਂਡਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ। ਕੋਈ ਹੋਰ? ਹਾਂਜੀ। ਸਵੇਰ ਵੇਲੇ ਦੀ ਦੁਆ ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦਿਨਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਹੀ ਗਲਤ ਬੋਲਤੀ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੋਚ ਕੇ ਬੋਲੋ। ਕੋਈ ਹੋਰ? ਆ ਜਾਓ। ਐ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਸਭਨੀ ਥਾਈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਧਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਿਸ਼ਤੀ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਛੁਡਾਇਆ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਰਾਤ ਖੈਲ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਅੱਧਾ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਆਮਤਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀਆਂ ਹਨ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਖਿਆਲ ਗੱਲਾਂ ਕੰਮਾਂ ਦੁੱਖ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅੱਧੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਕਰਾਂ ਪਰ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਬਾਕ ਮਰਜ਼ੀ ਪੂਰੀ ਕਰਾਂ। ਆਮੀਨ। ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਬੱਚੇ ਲਈ। ਤੁਸੀਂ ਇਨਾਮ ਲੈ ਲਓ ਆਪਣਾ ਜਾ ਕੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਲਾਸਟ ਰਾਊਂਡ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਫਾਸਟ ਫਾਸਟ ਪਾਸ ਕਰੋ। ਪਿੱਛੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਸਾਰੇ, ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ। ਓਕੇ, ਆ ਜਾਓ ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਆ ਜਾਓ। ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆ? ਕੀ ਨਾਮ ਇਹਨਾਂ ਦਾ? ਸਾਕਸ਼ੀ। ਆ ਜਾਓ ਸਾਕਸ਼ੀ ਮੈਮ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜੋ ਟਾਸਕ ਹੈ ਉਹ ਮਾਈਕ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਮਾਨ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਖਾਸ ਸੱਚਾਈਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਟਾਸਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇਮਾਨ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਖਾਸ ਸੱਚਾਈਆਂ। ਹਾਂਜੀ। ਇੱਕੋ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਅਤੇ ਮਾਲਿਕ। ਇੱਕੋ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਸ਼ਖਸਾਂ ਹਨ, ਜਾਨੇ ਬਾਪ, ਬੇਟਾ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ। ਖੁਦ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕੋ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਅਤੇ ਮਾਲਿਕ। ਇੱਕੋ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਸ਼ਖਸਾਂ ਹਨ, ਜਾਨੇ ਬਾਪ, ਬੇਟਾ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ। ਖੁਦਾ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਾਤ ਲਈ ਆਦਮੀ ਬਣਿਆ, ਦੁੱਖ ਸਿਹਾ ਅਤੇ ਸਲੀਪ ਉੱਤੇ ਚਾੜਿਆ ਗਿਆ, ਮਾਰ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦਫਨਾਇਆ ਗਿਆ, ਬਰਖਾ ਸੱਚੇ ਚਾਹ ਉਤਰਿਆ, ਤੀਸਰੇ ਦਿਹਾੜੇ ਮਰਦਿਆਂ ਚੋਂ ਜੀ ਉੱਠਿਆ। ਚੌਥਾ ਤਿੰਨ ਸਹੀ ਬੋਲਤੇ, ਚੌਥਾ ਖੁਦਾ ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਵਰਗ। ਜਲਦੀ ਕਰ ਲਓ, ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਪਿੱਛੇ। ਖੁਦਾ ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਵਰਗ ਵਿੱਚ ਸਵਰਗ ਵਿੱਚ ਲਿਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਬੁਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਰਕ ਦੀ ਅੱਗ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲਣਾ ਚੌਥਾ। ਖੁਦਾ ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਵਰਗ ਵਿੱਚ ਲਿਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ? ਬੁਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਰਕ ਦੀ ਅੱਗ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਨਾ ਵਾਸਤੇ। ਖੁਦਾ ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਤੇ ਬੁਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਅੱਗ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਟਾਸਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਮਾਈਕ 'ਚ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੇ ਨੇਮ ਦੀਆਂ 8 ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੱਸੋ। ਹਾਂਜੀ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਸਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਨੇਮ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਵੀ 8 ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਨਾਮ, ਕੋਈ ਵੀ 8 ਕਿਤਾਬਾਂ। ਹਾਂ, ਉਤਪਤ, ਕੂਚ, ਲੇਵੀਆ। ਮੈਂ ਕਾਊਂਟ ਕਰਾਂਗੀ। ਹਾਂਜੀ, ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲੋ। ਉਤਪਤ, 1, ਕੂਚ, 2, ਲੇਵੀਆ, 3, ਗਿਣਤੀ, 4, ਵਿਵਸਥਾ ਸਾਰ, 5, ਪਹਿਲੀ ਮਕਾਬਿਆ, 6, ਦੂਸਰੀ ਮਕਾਬਿਆ, 7, ਰਾਜਿਆਂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਪੁਸਤਕ, 8, ਰਾਜਿਆਂ ਦੀ ਦੂਜੀ ਪੁਸਤਕ। 9, ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। 8 ਪੁੱਛੇ ਸੀ, 9 ਦੱਸ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਨਾਮ ਲੈ ਲਓ। ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਆਪਣੀ ਨੈਕਸਟ ਐਕਟੀਵਿਟੀ।
ये जो साड़ी एक्टिविटी है लास्ट एक्टिविटी है, ठीक है। इसका जो नाम है वो है गैस द बाइबल करैक्टर, ठीक है। की नाम है? चार ग्रुप वंडे हुए ना ताड़े, चार ग्रुप दे विच्चो तुसी अपने विच्चो एक जने नू कलना है, ठीक है। एक जने नू मैं उहदे कन्न विच एक नाम दसांगी, वो बाइबल दे विच्चो ही होएगा। साड़े जो फेमस करैक्टर हन, ठीक है, जां तां संत दा नाम होगा जां नबी दा, मतलब बाइबल दे विच्चो ही कोई ना कोई नाम होगा। उसने तुहानू एक्ट करके दसना है अपने ग्रुप वालिया नू, ठीक है। मान लो ग्रुप नंबर वन चो एक जना आ गया, उन्नू मैं एक नाम दस दाँगी, उन्हें तुहानू एक्ट करके दसना। तो ग्रुप नंबर वन की की ड्यूटी है, तुसी उसनू गैस करना है, ठीक है, ओके। तो जे तुसी गैस कर लिया तो फिर तुहानू एक इनाम दिता जाऊगा प्रार्थना भवन टीवी वालों कप। की दिता जाऊगा? कप। पहला पेन मिले से ना, ये जो एक्टिविटी थोड़ी जी मुश्किल है इस करके दे विच कप मिलेगा। समझ आ गई एक्टिविटी? तो पहला केड़ा ग्रुप आऊगा? फिर ग्रुप नंबर फोर आ जाओ। फोर विचो कोई भी एक जना, फोर चो कोई भी एक जना आ जाओ। इन्हों ने गैस करवाना है, तो गैस सिर्फ ग्रुप नंबर फोर ने करना है। चाहे थर्ड नू भी पता लग गया, सैकेंड नू भी, लेकिन तुसी चुप रहना, ओके, बोलना नहीं है, नहीं तो फिर तुसी उन्हें जिता देना, उन्होंने पता लग जाना। सिर्फ ग्रुप नंबर फोर ने ही गैस करना है, ठीक है। सो ग्रुप नंबर फोर ध्यान ना देख लो, वो एक्ट करके दिखाएंगे तुहानू। ऐसे नहीं बोलना, मैंने पहले भी बोला था ना, ऐसे नहीं बोलना। दाऊद ग्रुप नंबर फोर ही बोल रहा है ना? दाऊद। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। सो जोरदार ताड़ियां बच्चे वास्ते, उन्होंने बहुत वधिया एक्ट किया, ता ही समझ आया। जोरदार ताड़ियां बच्चे ली, क्योंकि उन्होंने वधिया तरीके ना एक्ट किया, ता ही समझ आया। वो की करके दिखा रहे सी? गोलियत नू मारिया सी ना दाऊद नबी ने, है ना, वो पत्थर मार के दिखाते पे सी, ठीक है। जोरदार ताड़ियां एक बार फिर तो ग्रुप नंबर फोर वास्ते। हुण ग्रुप नंबर थ्री चो कोई भी, ग्रुप नंबर थर्ड, तीन, हाँ जी हाँ जी, गल्ला नहीं करनिया, ध्यान दो इधर। हाँ जी, हुणे तुहानू एक्ट करके दिखाएंगे, ठीक है। ग्रुप नंबर थ्री ध्यान दो, तीसरा ग्रुप की करके दिखा रहे हो? आया समझ? ग्रुप नंबर थर्ड किंदे आ गया समझ? संत थोमा। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। वो तुहानू करके दिखा रहे सी, संत थोमा ने कहा सी ना कि मैं प्रभु येसू दी वक्खी विच हाथ पा के देखना, ते किल्लां दे निशाना विच हाथ पा के देखना, है ना। संत थोमस ने शक कीता सी परमेश्वर ते, वो वाला एक्ट करके दिखा रहे सीगे। सो जोरदार ताड़ियां इन्हां वास्ते, बहुत वधिया एक्ट करके दिखाया इन्हां ने। सो मैं बेनती करदी हां सिस्टर जी अगे कि वो प्लीज़ उन्हां नू इनाम दे के सन्मानित करन। हुण ग्रुप नंबर सैकेंड रेडी रहन। हाँ जी, ग्रुप नंबर सैकेंड अगे आ जाओ। हाँ जी, ग्रुप नंबर सैकेंड ध्यान दियो। मूसा नबी। हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। जोरदार ताड़ियाँ। बहुत ही एक्टिव पैरिश, तो बच्चे भी बड़े एक्टिव आ, जल्दी जल्दी गैस करवा रहे थे, करते पे आ। हाँ जी, मूसा नबी, मूसा नबी ने लाल सागर नू वंडिया सी ना, वो वंड के दिखा रहे सी छड़ी दे नाल, ठीक है। जोरदार ताड़ियाँ ना वास्ते ग्रुप नंबर सैकेंड ली। केड़ा ग्रुप रह गया हुण? वन। हाँ जी, आ जाओ ग्रुप नंबर फर्स्ट। हाँ जी, हुण ग्रुप नंबर वन दे आ गए ने, ये हुण तुहानूं एक्ट करके दिखाएंगे, ठीक है।
ध्यान दो ग्रुप नंबर वन देखो। हाँ जी माइक च बोलना, इस तरह नहीं बोलना, खड़े हो जाओ, खड़े होके माइक च बोलना। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। हाँ जी वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। ये संडे स्कूल के बच्चे एक्टिंग स्कूल भी जाते हैं। हाँ जी लगता मैं जल्दी जल्दी गैस कर रहे हैं, है ना। जोरदार ताड़ियाँ ग्रुप नंबर वन वास्ते। सुन मैं बेनती करती हाँ साडे कपूरथला पैरिश के पैरिश प्रिस्ट सतिकार योग फादर जो सिड़िया कुनर जी अगे कि वह प्लीज अगे आन ते साडे नाल प्यार भरे दो शब्द सांझे करन। सो असी जोरदार ताड़ियाँ दे नाल फादर जी का स्वागत करते हाँ। प्यारे बच्चों आज पारिश दे लई बड़ी खुशी का दिन है। साड़ा जो तीन दिन का क्याम ये प्रोग्राम दे नाल समाप्त हो रहा है। जो ये प्रोग्राम प्रेस एंड वर्शिप ने रखिया जो डायसिस का जो टीवी चैनल प्रार्थना भवन टीवी चैनल इतने आए जो संत योना दे बारे प्रचार किते ते प्रेस एंड वर्शिप किते मैनू पता है तुसी सारे जो खुशी नाल इन्हां स्वीकार किया जो चंगा लगा ना जो प्रचार चंगा लगा प्रेस एंड वर्शिप चंगा लगा। मैं सारिया नू टीम नू खास करके आमोस नू आमोस दी जो गल्लां कलाम दिया दी जो डायरेक्टर हूँ जो बाइबल दे प्रति पूरा ध्यान रखता है नाल नाल अपने पारिश से जो भी प्रोग्राम आए आता है जो वर्ड चढ़ के आमोस हिस्सा लेता है जो भी प्रोग्राम है शामिल हो के सानू जो अपना रौनक वधाउंदा है। मैं आमोस नू बाकी सारे टीम जो भी आए इन्हां दे नाल टीम मैंबर सारे इन्हां नू सहयोग दिता जो पारिश वालों मैं उन्होंने सारे टीमों धन्यवाद दिता हाँ क्योंकि धन्यवाद शब्द नाल यह समाप्त नहीं है। तुसी ये टीमों के लिए दुआ भी करता रहना चाहिए है क्योंकि ये प्रचार का एक माध्यम है। प्रचार करने का एक जो सोशल मीडिया माध्यम ये जो टीवी चैनल सानू रखा गया है ताकि खुदा का प्रचार चंगी तरह हो नाल नाल इन्हां दे मेहनत नाल असी उन्हां नू मदद करना चाहिए। हर रोज़ तुसी याद करना है ये टीवी चैनल लई सारे बहुत सारे लोग ये चैनल नू वेखे खुदा दा नाम दे जानकारी पावे इसी तरह अपने जो खुदा वल जो आकर्षित होवे ये प्रार्थना करना चाहिए टीवी दे लई। बाकी सारे जो भी टीम इत्थे काम करदे उन्हां सारे दे लई असी दुआ करांगे। ये साडा वायदा है अज जो खुशी नाल तो सारियां नूं मैं जो धन्यवाद आखदा हाँ खुदा सारियां नूं बरकत दे। सो असीं जोरदार ताड़ियां दे नाल धन्नवाद करदे हाँ साडे फादर जोस जी दा इन्हां प्रेरणामई शब्दां दे लई। अते असीं जानदे हाँ फादर जी कि तुसीं साडे लई हमेशा प्रार्थना करदे हो अते करदे रहोगे। सो एक बार फिर तो मैं जोरदार ताड़ियां दे नाल फादर जी दा धन्नवाद करदी हाँ कि उन्होंने सानू मौका दिता सीगा अपने बच्चियां दे नाल इस प्रोग्राम नू ऑर्गनाइज़ करन दा। सो थैंक यू फादर जी। सो बहुत वधिया पैरिश ते बच्चे बहुत ही ज़्यादा एक्टिव क्योंकि सब ने बहुत वधिया तरीके दे नाल पार्टिसिपेट किया। सो जोरदार ताड़ियां एक बार तुहाडे वास्ते सारियां दे लई। मैं सब तो पहला धन्यवाद करती हाँ साडे खुदा बाप का जिंदा परमेश्वर का जिसने सानू ये मौका दिता सीगा अज तुहाडे नाल रूबरू होण दा। सो एक बार असी महान परमेश्वर का धन्यवाद करते हाँ जिन्हां दे करके प्रोग्राम बहुत ही वधिया होया। सो एक बार इसी जोरदार ताड़ियों दे नाल खुदा बाप का धन्यवाद करते हाँ। सो मैं धन्यवाद करती हाँ साडे फादर जोस इड़िया कुनर जी का इन्होंने सानू मौका दिता सी कि असी उन्हां दे पैरिश दे बच्चों दे नाल आके गल्ला कलाम दियां प्रोग्राम कर सके। सो असी जोरदार ताड़ियों दे नाल फादर जी का भी धन्यवाद करते हाँ। उस दे नाल ही मैं धन्यवाद करती हाँ साडे ब्रदर एंथनी जी का अते ब्रदर अगस्टिन जी का जिन्होंने प्रोग्राम के दौरान साड़ी बहुत वधिया तरीके दे नाल हैल्प की। सो असी जोरदार ताड़ियों दे नाल दोनों ब्रदर्स का भी धन्यवाद करते हाँ। सो मैं धन्यवाद करती हाँ साडे डीएम जमात दे सिस्टर शोभा मारिया जी का जिन्होंने साडे नाल इस प्रोग्राम दे विच हैल्प की। सो असी जोरदार ताड़ियों दे नाल सिस्टर जी का धन्यवाद करते हाँ। उस दे नाल ही मैं धन्यवाद करती हाँ सारे डीएम जमात दे सिस्टर्स का अते नाल ही तुहाडा सारे संडे स्कूल दे बच्चियां दा भी जोरदार ताड़ियों दे नाल धन्यवाद है। तुसी देख रहे सी प्रार्थना भवन टीवी का प्रोग्राम जिसका नाम है गल्ला कलाम दियाँ।
उम्मीद करते हाँ दोस्तों तुहानू ये प्रोग्राम बेहद पसंद आया होगा। तुसी इस प्रोग्राम नू देख सकते हो हर शनिवार शाम नू 5 बजे अते रात नू 8 बजे एयरटेल डिश दे 675 नंबर ते अते यूट्यूब ते भी जाके तुसी इस प्रोग्राम नू देख सकते हो। हुण मैनू गीतू पॉल नू दियो इजाजत, मिलते हाँ अगले एपीसोड दे विच ओनली ऑन प्रार्थना भवन टीवी।